नमस्कार, मैं डॉक्टर मंजू शर्मा आयुर्वेदिक डॉक्टर हूँ। 30 साल से प्रैक्टिस कर रही हूँ। आजकल मेरे पास वायरल फीवर के बहुत पेशेंट आते हैं। उसी की दवा मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहती हूँ। 1 साल से सभी उम्र के लोगों को ये दवा मैं देती हूँ, जैसे मलेरिया, साधारण बुखार, सर्दी, खांसी, चिकनगुनिया। चिकनगुनिया में जॉइंट पेन बहुत होता है, उससे पेशेंट बहुत परेशान होता है। इस दवाई से सभी बुखार भी और जोड़ों का दर्द भी ठीक हो जाता है। ये दवा बहुत साधारण है, सभी के घरों में उपलब्ध रहती है, जैसे नमक, हल्दी, अजवाइन। ये बराबर मात्रा में ली जाती है। इसको बनाने की विधि मैं आपको बताती हूँ। गैस जलाना है और कम गैस पर कढ़ाई रख के पहले मैं हल्दी सेकूंगी। ये हल्दी ब्राउन कलर की हो जाएगी। इसको मैं निकाल रही हूँ। अब मैं इसमें नमक डालूंगी। नमक को भी हल्का भूरा रंग का हो जाता है, इसको सेक रही हूँ। तीनों चीजों को अलग अलग ही सेकना है। ये नमक सिक चुका है। अब मैं अजवाइन इसमें डालूंगी। ये तीनों चीजें अब सिक के तैयार हो चुकी हैं। इसको तीनों चीज़ों को मिलाकर जार में पीस लेना है। इसकी दवाई मैंने ये बना के रखी हुई है। अब इसको देने की विधि मैं बता रही हूँ। 1 साल से 5 साल तक के बच्चों को 1 ग्राम सुबह शाम शहद से देना है। 5 साल से 10 साल तक के बच्चों को 3-3 ग्राम सुबह शाम शहद से देना है। बड़े लोगों को 5 ग्राम सुबह 5 ग्राम शाम को कुनकुने पानी से देना है। इसका साइड इफेक्ट कुछ भी नहीं है और इसमें विशेष सावधानी रखना है कि ब्लड प्रेशर वालों को नमक ना दें। अजवाइन और हल्दी का चूर्ण दे सकते हैं। धन्यवाद।